check as per customer concern. Front left and window glass noise while taking upward. ऊपर लेने के टाइम में आवाज़ आ रहा है एज पर कस्टमर कंसर्न. वी चेक फाउंड ग्लास फिल्म आउटसाइड फिटेड. फ्रंट लेफ्ट हैंड साइड ग्लास फिल्म आउटसाइड फिटेड है, जो नीचे से निकला हुआ है वो उसकी वजह से वो ग्लास फिल्म का आवाज़ आ रहा है अप डाउन में. ये देखिए अप डाउन में ग्लास फिल्म निकला हुआ है, उसकी वजह से वो आवाज़ आ रहा है ग्लास फिल्म का. नीड टू बी रिमूव ग्लास फिल्म और क्लीन ग्लू देन आफ्टर रिपोर्ट.